बदलते लाइफ स्टाइल और मौसम के चलते अधिकतर लोगों को खांसी होने की शिकायत रहती है। लंबे समय से चली आ रही खांसी यकीनन आपको पूरी तरह से दुखी करती होगी। ऐसे में जितनी जल्दी हो सके आप इससे छुटकारा पाने की सोचते हैं। खांसी सामान्यतः जुकाम और फ्लू का साइड इफेक्ट होती है। कई बार एलर्जी के चलते भी खांसी होती है। देखा जाए तो खांसी कई तरह की होती है। आजकल सर्दियों का मौसम है, यानी कि ठंड के कारण होने वाली खांसी सामान्य होती है। ऐसी खांसी डॉक्टरों द्वारा बताई गई दवा या कोई प्रचलित सिरप लेकर सही हो जाती है। कई लोगों को सालों पुरानी खांसी भी होती है, जिसे काली खांसी या सूखी खांसी भी कहते हैं। ये खांसी बहुत ही भयंकर होती है। काली खांसी में सांस फूलना, गले में बलगम आना, मुंह सूखना और थका हुआ महसूस होना मुख्य लक्षणों में से है। ऐसी खांसी वाले लोगों को दैनिक जीवन में बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। खराब खान पान और रहन सहन के चलते आजकल छोटे छोटे बच्चे भी काली खांसी से पीड़ित हैं। अगर आप या आपकी जानकारी में किसी को ऐसी खांसी है तो आज हम इसके लिए एक घरेलू नुस्खा बता रहे हैं, जिससे आप खांसी से जल्द छुटकारा पा सकते हैं। अनार को खून बनाने और सेहत सुधारने के लिए वरदान कहा गया है। अनार के जूस या साबुत अनार खाने से न सिर्फ आपके चेहरे पर ग्लो आता है, बल्कि आप अन्य कई बीमारियों से भी बचते हैं। सिर्फ अनार ही नहीं, बल्कि अनार के छिलके भी किसी औषधि से कम नहीं है। काली खांसी या सूखी खांसी से पीड़ित लोग यदि अनार के छिलके खाना शुरू करेंगे तो इस बीमारी से बहुत जल्दी छुटकारा मिलेगा। अनार के छिलकों का सेवन करने से पहले उन्हें धूप में सुखा लें। सूखने के बाद इनका बारीक मिश्रण बना लें। रोज सुबह शाम एक एक चम्मच खाने से काफी आराम मिलता है। आप चाय या गुनगुने पानी में डालकर भी इसका सेवन कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इससे आपको कोई फायदा नहीं होगा तो नुकसान भी नहीं होगा। नियमित अनार की छिलकों का सेवन करने से 15 दिन में ही असर दिखना शुरू हो जाता है।